चौथा नुस्खा या टोटका है अलसी के बीज खांसी के लिए और गले के लिए। इसके लिए जनाब आपको चाहिए अलसी के बीज का पाउडर 3 ग्राम और छिली हुई मुलट्ठी का पाउडर 1 ग्राम। पानी कम से कम 400 ml। पानी को कुछ मिनटों तक अच्छी तरह उबालें, उसके बाद आग बंद कर दें और उसे ठंडा होने दें और इसमें अलसी के बीज का और मुलट्ठी का पाउडर मिला लें। जब ये चाय नीम गर्म हालत में हो और पीने के काबिल हो तो इसे पी लें। ये चाय ना सिर्फ खांसी और हलक के अमराज के लिए अच्छी है, बल्कि अगर आवाज़ बैठ जाए तो गले में सोजिश हो या ख़राश हो तो उसके लिए भी काफ़ी मुफीद है।